वाहन चेकिंग के दौरान रेलवे के रिटायर्ड कर्मचारियों के साथ अभद्रता करने व मारपीट करने के लगभग 7 वर्ष पुराने मामले में अतिरिक्त मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट SCJM कोर्ट नंबर 6 ने तत्कालीन महावीर नगर थाना अधिकारी रामस्वरूप मीणा के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। कोर्ट ने पुलिस को निर्देश दिए हैं कि आरोपी CI को 18 मई तक कोर्ट में पेश किया जाए। गौरतलब है कि इससे पहले CI मीणा के खिलाफ 12 जमानती वारंट जारी हो चुके हैं, लेकिन वे पेश नहीं हुए थे। पेश नहीं होने पर अब अदालत ने गिरफ्तारी वारंट जारी किया है।